फिर अलविदा में ठीक शेर ठीक है सबको इजाजत ते तर तुझे मुबारक साहब ने सारे इलाके में बहुत बड़ा नाम था शेर खान में बहुत बड़ा मकाम था अल्लाह पाक उन्होंने दर्जात बुलंद करे और उन्होंने कब्र की रुकाए नूर फरमाया दीगर भी जितने चुन साहब जितने फनकार इस दुनिया को चले गए
ना कलाम है, उस असली ना कलाम है कि जिन्ना जिला फौत होए तो आपने वसीयत सी कि जनाजा को पसी गैर महरम की तकिया ना हो, जनाजा वो पड़ा सी जिस किसी गैर महरम की तकिया ना हो। हूँ अंदाजा लाओ कि जरा जिस उस जरा बंदा ये वसीयत करना पे उसने अपनी पाकिजगी ना के आलम हो सी इस मारिया साड़ी सहमलू की बेजा रंग इख्तियार करके, लेकिन शेरखाना के दरखास्त करता हूँ ना कि दर्द की कैफियत पड़ा करो कि अगर दर्द या सोजो गुदाज ना पैदा होती तो मैंने रूह की तकलीफ होती। आमी आमी दसियो चाहती हुसन की, दसियो चाहती हुसन की के आए नी बारू Guardo